बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ऑल फ्रेंड, कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। अल्लाह ताला सबको ठीक रखे, अपने सोमान में रखे, आमीन। जज़ाकल्लाह खैर। सल्लु अला नबी सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। तो माशाल्लाह ये मैंने आज ये भाई शॉपिंग करने गए थे तो विक्टोरिया मॉल में, तो उधर आप लोगों को पता है वीडियो नहीं बनाने देते, तो कभी कभी हम थोड़ी बहुत बना भी लेते हैं, लेकिन वो भी चुपके चुपके ज़्यादा नहीं बनाने देते। तो ये भाई गया था बाज़ार, तो वो लेकर आए थे, ये थोड़ी सी शॉपिंग करके आए थे, तो मैंने सोचा आप लोगों को शेयर करूँ ये। तो ये देखें, क्योंकि रमज़ान से पहले जब गई थी तब तो मैं गई थी, लेकिन इस दफ़ा मैंने भाई से ही ये सारा कुछ मंगवा लिया था, जो जो चीज़ें चाहिए थी किचन में, आप लोगों को पता। और ब्रश वगैरह ये चीज़ें जो भी आई हैं आप लोग देख लें, ठीक है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करना, और जो न्यू फ्रेंड है वो सब्सक्राइब कर दें, ठीक है। रोज़ा है मेरा तो मैं ज़्यादा बातें नहीं करूँगी, और उसको टेक केयर, आप लोग देख लेना। अल्लाह हाफ़िज़।